मानवाधिकार संगठन द्वारा निःशुल्क कंबल वितरण किया गया। कंबल पाकर गरीबों के खिले चेहरे। आज ददरौल ब्लॉक के ग्राम पंचायत खिरिया उदित में मानवाधिकार एवं भ्रष्टाचार निवारण भारत संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष सुनील सिंह एवं प्रदेश उपाध्यक्ष डॉक्टर देवनाथ जी के आदेश अनुसार मानवाधिकार शाहजहांपुर की टीम द्वारा गरीब, असहाय एवं विधवा महिलाओं को निःशुल्क कंबल वितरण किया गया। वह कार्यक्रम मानवाधिकार एवं भ्रष्टाचार निवारण भारत संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष ठाकुर सुनील कुमार सिंह जी की सहमति से हुआ। इस कार्यक्रम में समस्त टीम का योगदान रहा। निःशुल्क कंबल पाकर गरीबों के खिले चेहरे। उन्होंने मानवाधिकार संगठन की सराहना की। इस संगठन द्वारा गरीब, असहाय लोगों का निःशुल्क कंबल वितरण किया गया। मानवाधिकार संगठन द्वारा हमेशा राष्ट्र हित में ही कार्य किया जाता है। कार्यक्रम में मौजूद रहे हमारे प्रदेश महासचिव सुबोध कुमार यादव, जिला अध्यक्ष युवा मोर्चा ठाकुर अभिषेक सिंह, महिला मोर्चा के प्रदेश उपाध्यक्ष श्रेया सक्सेना, पुलिस कांस्टेबल राहुल चौधरी, जिला उपाध्यक्ष ममता श्रीवास्तव एवं जिला सचिव महिला मोर्चा अर्पिता सिंह, ग्राम प्रधान कमलेश कुमार यादव, संगठन के जिला उपाध्यक्ष नीतीश कुमार, जिला सचिव राम भरत, जिला उपाध्यक्ष अरुण कुमार एवं जिला सचिव किसान मोर्चा प्रदीप कुमार, पूर्व प्रधान जयपाल एवं सूर्यदेव बा समस्त ग्रामवासी मौजूद रहे। यह जानकारी मानवाधिकार के जिला अध्यक्ष युवा मोर्चा ठाकुर अभिषेक द्वारा दी गई।